हेलो दोस्तों, आज हम लैपटॉप के मदरबोर्ड में वीजीए पोर्ट के बारे में जानेंगे। जैसे कि ये अपना वीजीए पोर्ट है, आपकी मेन एलवीडीएस कनेक्टर से डिस्प्ले आ रही है, बट वीजीए पोर्ट पर आप प्रोजेक्टर लगा रहे हो या सेकंड एलईडी लगा रहे हो, उससे डिस्प्ले नहीं आ रही है। तो इस कंडीशन में हम वीजीए पोर्ट को चेक करते हैं। बट आजकल मैं बताना चाहूँगा एचडीएमआई का यूज़ हो रहा है, लेकिन अगर आपके पास वीजीए कनेक्टर वाले बोर्ड आते हैं तो उनको आप किस तरह से चेक करें। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या होता है कि अगर इसमें कलर से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रही है तो ये वीजीए पोर्ट जो है, इसमें आपको 3 पिन मिलेंगी। 3 पिन कौन कौन सी होंगी? पिन नंबर 1, 2 और 3। 3 पिन जो होंगी वो 75 ओम रजिस्टर की वैल्यू शो करेंगी। अगर 75 ओम रजिस्टर की वैल्यू शो हो रही है इन पिनों पर, तो आपका जो वीजीए पोर्ट है वो ओके है। तो 75 ओम वैल्यू कैसे चेक करते हैं? देखो, ब्लैक वाली पिन को ग्राउंड पे रखोगे, किसी भी ग्राउंड पे रख दो, और ये जो वीजे की पिन है यहाँ पे आप चेक करोगे एक एक करके। यहाँ पे तो बीप आ रही है, नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये रही 75। ठीक है, ये इस तरह से 3 पिन हमें मिलेंगी। जैसे कि मिली पहली 75 की, बट बीप नहीं आनी चाहिए, इसमें बीप आ रही है, यानी कहीं ना कहीं शॉर्टिंग है। ये एक आ रही है पिन, और एक और मिलेगी हमें। एक ये रही। तो इसमें ये 3 पिन हैं। अब ये 3 पिनों का ट्रैक जो है ना, इन तीनों पिनों में आपके नॉन पोलराइज कैपेसिटर कॉइल, फिर नॉन पोलराइज कैपेसिटर, और फिर आपका रजिस्टर कनेक्ट होगा। और जो रजिस्टर की वैल्यू होगी वो 75 होगी। जो यहाँ पर 75 दिखा रहा है वो रजिस्टर यहाँ पे लगा हुआ है। ये देखिए आ रहा है 75 ओम। ये सारे रजिस्टर आपके ओके हैं, 75 ओम के हैं। और यहीं से इसी के बाद ये सिग्नल चले जाएंगे आपके पीसीएच में। तो इस ट्रैक को हम किस तरह से चेक करें? जैसे कि जो हमारा 75 ओम रजिस्टर वैल्यू शो कर रहा था, जैसे कि ये है एक, ये रहा, यही इन तीनों ट्रैक में आके मिलेगा। आके देखो, देखते हैं इस वाली पिन का कौन सा ट्रैक है। ये वाला नॉन पोलर लग रहा है, ये कॉइल लग रही है, और इसके बाद फिर यहाँ पे एक नॉन पोलर, फिर इसके बाद ये रजिस्टर। ये एक पिन का ट्रैक हो गया। इसी तरह से दूसरी पिन का ये बीच वाला ट्रैक हो जाएगा, और तीसरी पिन का ये तीसरा वाला ट्रैक हो जाएगा। तो अगर नॉन पोलराइज कैपेसिटर किसी भी कंडीशन में शॉर्ट हो जाता है तब भी डिस्प्ले नहीं आएगी, या डिस्प्ले आपकी फ्लिकरिंग करेगी। फ्लिकरिंग का मतलब क्या होता है कि अप डाउन होएगी। या ये कॉइल ख़राब हो जाती है तो डिस्प्ले के ग्राफिक सिग्नल नहीं आते हैं, और फिर ये अपने रजिस्टर रहें। रजिस्टर 75 ओम वैल्यू के होते हैं, 75 ही रहना चाहिए। अगर अप डाउन होगा तब भी इसमें दिक्कत आ जाएगी। अब क्या होता है, ये तो होता है ग्राफिक का। अब इसमें क्या होता है, इसको चलने के लिए 5 वोल्ट चाहिए होती है, जो 5 वोल्ट इसकी फ्यूज़ से आती है। ठीक है, जैसे कि इसमें भी फ्यूज़ से जाती है एलवीडीएस कनेक्टर में, इसमें भी फ्यूज़ से आती है। अब इसका फ्यूज़ कहाँ पर है वो हम इसका मैट्रिक डायग्राम में देखेंगे। अगर ये ट्रैक ओके है और 5 वोल्ट नहीं आ रही है तब भी ये नहीं चलेगा। अगर 5 वोल्ट आ रही है और ये ट्रैक ओके नहीं है तब भी डिस्प्ले नहीं आएगी। तो इस कंडीशन में हम क्या करते हैं, इस वीजीए पोर्ट को रिपेयर करते हैं। इसके डायरेक्ट सिग्नल कहाँ से आते हैं? पीसीएस से आते हैं, जीएमसीएस से आते हैं। अब यहाँ पर अगर एचडीएमआई लगा हुआ है तो एचडीएमआई का दूसरा ट्रैक होता है। ये वीजीए पोर्ट को हम इस तरह से रिपेयर कर सकते हैं। इसको हम स्कीमेटिक में भी देखेंगे कि किस तरह से हम उसको चेक करते हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे स्कीमेटिक में कि वीजीए पोर्ट हमारा किस तरह से काम करता है। ठीक है, वीजीए पोर्ट किस तरह से काम करता है, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले इसका स्कीमेटिक ओपन करना पड़ेगा। स्कीमेटिक में हम देखेंगे ये किस तरह से काम कर रहा है। ये रहा अपना वीजीए पोर्ट। मैंने आपको उसमें बताया हुआ था कि इसमें अपनी 3 पिन होती हैं, 1 2 3। यानी कि आर जो होगी वो रेड होगी, जी ग्रीन, और बी ब्लू। ये 3 कलर आते हैं इसमें। अब ये 3 कलर जो आएंगे, इसमें देखो ये कैपेसिटर भी कनेक्ट हो रहे हैं, कॉइल भी कनेक्ट हो रही है, और इधर ही अपने रजिस्टर भी कनेक्ट हो रहे हैं।
ये जो रजिस्टर है ये 75 ओम का रजिस्टर है। अगर ये 75 ओम का रजिस्टर किसी कंडीशन में इसकी सप्लाई कम हो जाती है, इसकी वैल्यू कम हो जाती है, तो आपका बीजे पोर्ट डिस्प्ले आउट नहीं करेगा। तो वो जो 75 ओम के रजिस्टर हैं वो ट्रैक में लगे हुए हैं, कैपेसिटर भी शॉर्ट हो गया तो ये ट्रैक पूरा शॉर्ट हो जाएगा, तो डिस्प्ले नहीं आएगी। और ये कॉइल भी अगर किसी भी कंडीशन में ओपन होगी तब भी ग्राफिक के सिग्नल पीसीएस से बीजे पोर्ट में नहीं आएंगे। तो एक तो ये चीज देखनी, और एक ये देखनी, ये जो अपना 5 वोल्ट फ्यूज लगा हुआ है ये 9 नंबर पिन पे आ गया। तो आप जब बीजे पोर्ट चेक करो तो उसमें एक चीज और भी चेक कर लो, जो 5 वोल्ट है वो आ रही है या नहीं आ रही, कितने नंबर पिन पे, 9 नंबर पिन पे। अगर ये 9 नंबर पिन पे 5 वोल्ट नहीं आ रही है तो इसको आप ट्रेस कर लो 5 वोल्ट बन कहाँ से रही है। इसको आप यहाँ से सिलेक्ट करोगे, कॉपी कर लोगे, और यही सेम सप्लाई आपकी आती है HDMI पे, तो वहां से आप जंपर मार के भी इसको चला सकते हो। देखो यहाँ से बन रही है, तो आप डायरेक्ट इस डायोड से वहां पे जंपर भी लगा सकते हो अगर वहां पे किसी भी कंडीशन में सप्लाई नहीं पहुंच रही है। तो इस तरह से हम, ये आपकी आईसी भी लग रही है, ये बीजे पोर्ट के बैक साइड में आईसी लगी होती है, यही आईसी ही बीजे पोर्ट को पावर सप्लाई देने का काम कर रही है। तो इस तरह से हम बीजे पोर्ट को रिपेयर करेंगे। मैंने आपको डायग्राम में भी बताया और बोर्ड पे भी समझाया। तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हो, बीजे पोर्ट को रिपेयर कर सकते हो। थैंक यू।